भाई साहब, इस बच्चे के गजब के डांस को देखकर आप भी कहोगे ओरा फार्मिंग क्या होता है। कुछ ही दिनों से ये वीडियो इंटरनेट में काफी ज्यादा वायरल हो रहा है और आप इस बच्चे के बारे में सुनकर चौंक जाओगे। इस बच्चे का नाम रियान अरकन है, जो कि इंडोनेशिया का रहने वाला है। ये बच्चा एज यूजुअल इंडोनेशिया में होने वाली एक रेस पक्कू जलूर में पार्टिसिपेट किया था, जिसमें बहुत सारे नेरो बोट्स एंड बहुत सारे सेलर्स होते हैं। बेसिकली इस बोट रेस कंपटीशन को एक फेस्टिवल की तरह मनाया जाता है, जिसमें हर एक बोट के आगे एक डांसर होता है, जिसका काम होता है डांस करके अपने क्रू को एंटरटेन करना। और इस बच्चे ने ऐसा डांस किया कि पूरी दुनिया आज एंटरटेन हो रही है। इंडोनेशिया के सरकार ने भी खुश होकर इस बच्चे को स्कॉलरशिप प्रदान किया। इस बच्चे का डांस जिसको भी अच्छा लगा, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाना।